टीनू, लगता है बहुत तेज बारिश होने वाली है। चल जल्दी से घर पर चलते हैं, नहीं तो हम भीग जाएंगे। टीनू, बारिश तो शुरू हो गई। चल जल्दी बारिश के रुकने तक इस पेड़ के नीचे रुक जाते हैं। देख टीनू, केविन आ रहा है। क्या चीनू टीनू, यहाँ क्यों खड़े हो? केविन, बारिश हो रही है ना, इसलिए हम लोग इस पेड़ के नीचे खड़े हैं। ये